It's fine. It's perfect. Let me start a new topic, that is the string today, right? If you have any kind of doubt while I discuss, you can ask me, okay, by interrupting. So what is a string? A string is a data type in a Python. So how can you define a string? String is a class. String is what? String is a class. String is also a kind of class, like the integer class, like floating class. So string ka ek alag hi class hota hai. And string is also a sequence. String is also a sequence. ये भी एक sequence ही तो है. किसका sequence अभी जानेंगे. बोलोगे कि ये तो मुझे पता है कि चलो list था तो list एक sequence है वो मुझे पता है. है ना, उसमें बहुत सारे वेरिएबल मतलब डाटा रहते हैं उसका, वो एक सीक्वेंस है. लेकिन ये जो मैं बोल रहा हूँ कि स्ट्रिंग भी एक सीक्वेंस है, वो क्या है, किस चीज का सीक्वेंस है, आई विल टेल यू, डोंट वरी अबाउट दैट. दैट स्ट्रिंग इज आल्सो अ काइंड ऑफ सीक्वेंस, ओके. एंड स्ट्रिंग इज इटरेबल. स्ट्रिंग इज इटरेबल. The meaning of iterable, I have explained it yesterday, and today I will explain it once again. Okay. And string is immutable. String is immutable. Immutable means you can't change anything in the original string. अब बोलोगे कि string होता क्या है? तो string कुछ भी sequence of character, मतलब बहुत सारे character, when so many characters are grouped at one places, they forms a string. Suppose my name is Kartik. It is one of the example of a string, na? It is one of the example. Why? Because it is made up of one character by character. K is what? A kind of character. A is what? A kind of character. And when I grouped several kinds of, you know, that when I grouped this six character, I found a name. And this is actually called a string. So actually, what is string? String is a sequence of character. String is a sequence of character. It might be. You don't know that. It's not compulsory that string is only the sequence of character. It might be like a b h i s h e k and password. Suppose we used to keep the password in a very secret mode. Suppose I kept the password abhishek45. So this is also a kind of character. So you will say that how we will identify that particular thing is character or particular thing is what. So the simple thing that from simple identification that you can identify the string, that you will see the double quotation. That is the one of the simplest thing to observe and analyze that this thing is a what. String, double quotations, right? It's fine. Now the point to observe is, what is iterable? Iterable means what? Iterable means वो जो चीज बना हुआ है, string किससे बना हुआ है? एक छोटे छोटे character से बने पड़े हैं. जैसे कार्तिक किससे बना हुआ? K-A-R-T-I-K. तो K क्या एक character है ना उसके अंदर? A क्या एक character है ना? तो iterable क्या होता है? Iterable is a kind of property. Iterable बोलता है कि वो जिस चीज से बना हुआ है, छोटे छोटे पार्ट से जो बना हुआ है, उसको एक्सेस कर पाओ. मतलब हम चाहें तो K को एक्सेस आराम से कर सकते हैं, A को एक्सेस आराम से कर सकते हैं. तो that is something known as iterability. It is a kind of property by which you can access its individual parts, its individual smallest part. है ना? Yesterday I have already explained that in the list. लिस्ट में एक छोटा सा पार्ट, पहला पार्ट क्या होगा, उसका जो पहला मेंबर होगा. तो हर एक मेंबर को एक्सेस करना इज अ काइंड ऑफ व्हाट यू कैन डू इट इन अ लिस्ट, एंड दैट इज व्हाई लिस्ट इज नॉन एज इटरेबल. तो दैट इज अ काइंड ऑफ प्रॉपर्टी फ्रॉम विच यू कैन एक्सेस द स्मॉलेस्ट पार्ट ऑफ अ लिस्ट, और यू कैन से एंड नाउ वी आर स्टडिंग द स्ट्रिंग, राइट? तो दैट इज नॉन एज इटरेबल, राइट? फाइन. The next property about the string is it is immutable. Immutable means what? Whatever you have created a string, you can't change anything else in a string.
यू कैन एक्सेस इट और यू कैन प्ले सम काइंड्स ऑफ थिंग, बट यू कांट यू नो चेंज इट्स ओरिजिनलिटी. हम लिस्ट का ओरिजिनलिटी चेंज कर देते हैं. सपोज आई हैव क्रिएटेड अ लिस्ट, सपोज यस्टरडे आई हैव क्रिएटेड अ लिस्ट, सपोज L1 इक्वल टू जस्ट फॉर द टाइम बीइंग जस्ट लिसन, A1 इज इक्वल टू 1, 2, 3, 4. दिस इज माई लिस्ट, यू नो दिस इज माई लिस्ट. लेट मी पुट अ स्क्वायर ब्रैकेट. दिस इज माई लिस्ट. वेन यू विल पुट अप सॉर्ट फंक्शंस, आई हैव एक्सप्लेन्ड इट नाउ, सॉर्ट फंक्शंस, इट विल चेंज इट्स ओरिजिनलिटी. It will change its originality. Let me put here 5. Okay. So what does this sort functions does? This sort functions actually, you know, a kind of arrangement inside my functions in an ascending order. So it will create a list. It will make my list in an ascending order. तो वो उसका originality को change कर दिया. अब k को कहीं पे भी प्रिंट कराओ तो 5 से स्टार्ट नहीं होगा, वो 2 से स्टार्ट होगा, क्योंकि 2 इज द स्मॉलेस्ट पार्ट इन माय व्हाट लिस्ट. और वो पूरे को चेंज कर दिया. अब तुम प्रिंट कराओ k को, ये पूरे को चेंज कर देगा. पहले k से स्टार्ट होता था ना, अब वो 5 से स्टार्ट होगा k, क्योंकि वो पूरे ओरिजिनलिटी को चेंज ही कर दिया. ये नेम एरर यहां पे क्यों दिखा रहा है? समथिंग रॉन्ग आई हैव डन. k1 लिख दिया है. लेट मी डिलीट इट एंड लेट मी रन इट. You just see, you just observe. Once again, it is showing some kinds of error. What's happened? इसको k ही रखता हूँ और यहाँ पे k dot लगाता हूँ, ठीक है? Let me run it. You just see, you just observe. ये list को ascending order में कर दिया. ये list की property को change कर दिया ना. हमारा list पहले ऐसे था क्या? हमने list को इस तरीके से थोड़ी ना बनाया था. Sorry. Just for the time being, just wait. Okay, so it will change the originality of my list. You are understanding what I am trying to explain it, but जो हम स्ट्रिंग यहाँ पे बनाएंगे, लिस्ट बनाए तो लिस्ट की एक पहचान को ही चेंज कर दिया था. मतलब लिस्ट के साथ हम खेल सकते हैं. लिस्ट इज म्यूटेबल. बट व्हेन आई विल क्रिएट अ लिस्ट, व्हेन आई विल क्रिएट अ स्ट्रिंग, यू कांट चेंज इट्स ओरिजिनलिटी. दैट इज द थिंग दैट मेक्स द स्ट्रिंग समथिंग डिफरेंट फ्रॉम अ लिस्ट. दैट्स व्हाई लिस्ट इज सेड टू बी व्हाट इम्यूटेबल. नॉट जस्ट ऑब्जर्व. यू विल थिंक दैट हाउ आई विल क्रिएट अ स्ट्रिंग. तो yesterday I made you to learn that how to create a list, right? Now you can observe that how will I create a string object. Suppose I have written it just for the timing. My name is what? Karthik. This is a kind of what? A string, no? It is basically a sequence of character. Which character? M, Y. This is also a character, white space character. It is also known as white space character, space. This is also a character. It and कुछ भी नहीं जानना है. तो मेरे को क्या पता लग, मतलब कैसे पता लगेगा कि ये string है? The first thing that you can observe, it is the double quotation. It is what? It is putted inside the double quotation, means it is a kind of a string. Okay. तो ये तुम्हें पता लग गया कि ये string है, list नहीं है, ये string है. लिस्ट कैसे रहता? लिस्ट अगर यदि रहता तो लिस्ट की क्या पहचान थी? वो स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर में रहता, स्क्वायर ब्रैकेट में अंदर में रहता. लेकिन यहाँ पे हमारे पास स्क्वायर ब्रैकेट कुछ दिखा क्या? नहीं दिखा. मतलब ये पूरा का पूरा स्ट्रिंग इस वेरिएबल के अंदर में है. अच्छा, ये स्ट्रिंग है, मुझे पता चल गया. अगर यदि ये स्ट्रिंग है तो स्ट्रिंग इज एट्रेबल. मतलब हर एक वैल्यू को हम एक्सेस कर सकते हैं. मतलब इसके पहले वाले मेंबर को हम एक्सेस करते हैं. पहला मेंबर कौन है? एम ना. इसको हम एक्सेस कर सकते हैं, वाई को एक्सेस कर सकते हैं, नेम को एक्सेस कर, बहुत सारा काम कर सकते हैं इसके अंदर. तो टुडे वी विल डील ऑल डिफरेंट टाइप्स ऑफ यू नो एक्सपेरिमेंट दैट वी कैन डू विद अ स्ट्रिंग. ओके, सो आई हैव क्रिएटेड अ स्ट्रिंग एंड आई हैव स्टोर्ड इट इन अ वेरिएबल व्हिच इज नेम्ड एज ए, राइट? नाउ यू सी, यू नाउ जस्ट सी, सपोज आई वांट टू सी व्हाट इज ए. आई डोंट नो
एज अ लिस्ट, एज अ रेंज, आई डोंट नो. तो यू कैन प्रिंट ना, आई हैव, यू कैन प्रिंट द टाइप ऑफ ए, यू जस्ट सी टाइप ऑफ ए. तो ये बता देगा कि क्या है ये, ए स्ट्रिंग है, ये कौन सा क्लास में, ए इज एक्चुअली अ स्ट्रिंग, यू जस्ट सी क्लास स्ट्रिंग, ये बता दिया ना. तो हमने ए का टाइप ही जान लिया, उतना दिमाग क्या लगाना है ना. हमने क्या करें, टाइप को ही प्रिंट करके देख लेंगे, उतना अगर यदि ऑब्जर्व नहीं करेंगे कि ये स्ट्रिंग है या लिस्ट है, ठीक है. तो ये हम कर लिए, क्लास बता दिया कि ये स्ट्रिंग क्लास का है, चीज है ए, राइट. द नेक्स्ट थिंग, दिस इज हाउ वी कैन क्रिएट अ स्ट्रिंग इनटू अ वेरिएबल, स्ट्रिंग इनटू अ वेरिएबल. नाउ द पॉइंट इज, नाउ द पॉइंट इज दैट लाइक द लिस्ट, लिस्ट में हम ये कर देते हैं ना, इंडेक्सिंग कर देते हैं ना, तो यहाँ भी कर सकते हैं. सपोज आई हैव टू प्रिंट द फर्स्ट मेंबर ऑफ ऑफ माय स्ट्रिंग. तो व्हाट आई कैन डू, ए जीरो, यू जस्ट ऑब्जर्व, यू जस्ट सी एंड ऑब्जर्व. तो व्हाट इट, व्हाट शुड इट प्रिंट, इट शुड प्रिंट एम ना, बिकॉज एम इज द फर्स्ट मेंबर ऑफ माय स्ट्रिंग, तो इट विल प्रिंट एम. लेट मी रन इट एंड शो यू, यू जस्ट सी, you just see. So the first answer is what, it is a kind of a string class, and the second print what I have made, I just want to print the first member of my string, and that is why it is printing m. So that this is how you can access the element. Suppose you want to print, you want to know that what is in the third index, what is in the third index in my string, how can you know that, you just see n. तो ये देखो थर्ड में बोला n है, तो 0 1 2 2 में स्पेस है, स्पेस को भी देखना पड़ेगा, ऐसा नहीं है कि वो स्पेस को काउंट नहीं करेगा. तो 0 1 2 2 में आ गया स्पेस, 3 में है n, तो वो n को प्रिंट कर दिया, राइट. यहाँ पे नेगेटिव इंडेक्स भी बताए थे ना लिस्ट में, कि नेगेटिव, नेगेटिव मतलब वो पीछे से चलेगा, पीछे से कहाँ से स्टार्ट होता है, -1 से, 0 से स्टार्ट नहीं होता. तो अगर यदि चाहते हो कि उल्टा, अगर यदि उल्टे हम एक्सेस करें, तो कैसे एक्सेस कर सकते हैं, ए पे लगाओ -1, तो -1 दिखाएगा सबसे इधर वाले पार्ट को, -2 दिखाएंगे तो इधर से आई दिखेगा, फिर -3 दिखाएंगे तो टी दिखेगा. तो अगर यदि अभी फिलहाल के लिए हमने क्या लिखा, ए -1, तो ए -1 में कौन दिखेगा, -1 से पीछे से स्टार्ट होना शुरू हो जाता है, तो मुझे के प्रिंट होना चाहिए ना. लेट मी रन इट, यू जस्ट सी, है ना, के प्रिंट हो गया ना. तो नेगेटिव इंडेक्स क्या करेगा, इट विल प्रिंट, इट विल एक्सेस योर कैरेक्टर फ्रॉम द एंड साइड, राइट. ओके, इट विल एक्सेस योर वर्ड एलिमेंट या फिर कैरेक्टर फ्रॉम द एंड साइड, राइट. नाउ द सेम फंक्शंस, द सेम फंक्शंस, सम कॉमन फंक्शंस दैट इज प्रेजेंट, some common functions that is present in the inside the sequence. क्या क्या था वो, एक था length ना, है ना, ये सारा functions पढ़े थे कल, ये वाला अगर यदि याद करो अच्छे से, तो ये length functions, ये length functions list में क्या करता था कि list के अंदर जितना भी member था वो count करके मुझे दे देता था. तो यहाँ भी वो काम करेगा, है ना, यहाँ भी वो काम करेगा. तुम देखो, मुझे पता नहीं है कि A के अंदर कितना character है, तो तुम क्या करो, प्रिंट करवाओ, प्रिंट के अंदर कौन सा फंक्शन यूज करो, एलियन, एक फंक्शन होता है, और एलियन के फंक्शन में डाल दो ए, तो वो काउंट करके बता देगा कि ए में कितने मेंबर हैं, ए में कितने मेंबर हैं, तो कितने मेंबर है, काउंट करो, एम एक मेंबर है, वाई एक मेंबर है, फिर करेक्ट ये स्पेस आ गया, ये भी तो एक मेंबर ही है ना. तो इस तरीके से काउंटिंग वो करेगा, टोटल कितना मेंबर है, और वो प्रिंट कर देगा. तो लेट मी रन इट एंड शो यू, यू जस्ट ऑब्जर्व, बताया कि 17 है, तुम काउंट करो 17 ही होगा, टोटल तुम काउंट जब करोगे तो 17 ही होगा, है ना. तो लेन फंक्शंस विल गिव यू दैट हाउ मच मेंबर इज प्रेजेंट्स इनसाइड योर स्ट्रिंग, राइट. अच्छा अच्छा, दूसरा फंक्शन सम था ना लिस्ट में, सम फंक्शंस क्या करता था कि लिस्ट में जितने भी इंटीजर या फिर फ्लोटिंग वाला चीज रहता था तो वो सम कर देता था, लेकिन वो यहाँ पे काम नहीं करेगा. वो यहाँ पे क्या काम क्यों नहीं करेगा, यहाँ पे भाई स्ट्रिंग है, कैरेक्टर वो जुटेगा थोड़ी ना, है ना, वो क्या ऐड करेगा, उसको क्या ऐड कभी होता है क्या, स्ट्रिंग ऐड कैसे करेगा. तो सम फंक्शंस तुम लगाओगे, है ना, अगर यदि लगाएंगे हम सम फंक्शंस, सम के अंदर अगर यदि ए डाल दूंगा तो ये एरर देगा,
क्योंकि स्ट्रिंग में सम कैसे करेगा, जस्ट सी एंड ऑब्जर्व, है ना। तो ये एरर दे दिया होगा, ये देखो टाइप एरर दे दिया ना, टाइप एरर बोला अनसपोर्टेड फॉर ऑपरेंड्स। ऑपरेंड्स मतलब क्या, ये जो प्लस वाला चीज देख रहा है ये इंटीजर और स्ट्रिंग के बीच में कैसे, वो हम नहीं कर सकते स्ट्रिंग को ऐड, तो ये काम नहीं करेगा। तो लेन फंक्शंस काम किया, सम फंक्शंस स्ट्रिंग में काम नहीं करता, सम फंक्शंस लिस्ट में ही काम करता था जो कल बताए थे। ओके, फंक्शंस हम बताए थे कल को मैक्स, ना मैक्स वाला फंक्शंस बताए थे कल, याद करो अच्छे से। तो है ना, ये मैक्स फंक्शंस क्या करता था, हमारे लिस्ट में जो सबसे बड़ा रहता था उसको वो रिटर्न करता था, इट विल रिटर्न द मैक्सिमम वैल्यू इन माय लिस्ट। तो लेट मी सी दैट यहाँ पे काम करता है या नहीं, मैक्स ए, जस्ट ऑब्जर्व, यू जस्ट ऑब्जर्व, रन, ये काम करेगा है ना। ये देखो वाई, तो बोला कि इन सब में बड़ा कैरेक्टर कौन है, वाई। तो तुम काउंट देखो ए बी सी डी एफ जी एस आई जे के से जाओगे तो वाई ही सबसे बड़ा है ना, तो मैक्स वाला यहाँ पे काम करेगा। ठीक है, थर्ड फंक्शन वहां पढ़े थे मिनिमम मीन ना कल को, तो ये मिनिमम फंक्शन क्या करता था कि हमारे लिस्ट के अंदर जो छोटा रहता था उनको वो दे देता था, तो यहाँ पे क्या करेगा, यहाँ भी जो छोटा रहेगा उनको वो दे देगा। तो ये प्रिंट करो मीन ए, जस्ट ऑब्जर्व, रन, देखो है ना, सॉरी प्रिंट मिनिमम ए, लेट मी रन इट अगेन। ये वो क्या रहे, स्पेस दे दिया, स्पेस दे दिया। ये देखो प्रिंट कुछ भी नहीं कर रहा है तो घबराने ही जाना, इन्होंने प्रिंट किया है, इन्होंने प्रिंट किया, तुम लोग गौर कर पा रहे हो, रुको फिर से रन करता हूँ, अच्छे से देख पाओगे। देखो 17 y, और यहाँ देखो स्पेस कर दिया, तो स्पेस का जो है ना वो किस तरीके से प्रिंट करता है, वो एस की वैल्यू लेता है, तो स्पेस का एस की वैल्यू सबसे कम होता होगा, इसीलिए उन्होंने स्पेस को प्रिंट किया, सबसे छोटा ए नहीं, ए से भी कुछ और छोटा होता है, दैट इज एस की कैरेक्टर, एस की कैरेक्टर के अकॉर्डिंग वो प्रिंट करता है। ठीक है, तो इसीलिए वो यहाँ पे स्पेस दिया, ऐसा नहीं बोलेंगे कि कुछ भी प्रिंट नहीं किया वो, तो स्पेस को वो प्रिंट कर दिया। इसका मतलब कि ए का जो एस की वैल्यू होगा, एस की वैल्यू होता है ना, हर एक कैरेक्टर का एक एस की वैल्यू दिया जाता है, तो ए का एस की वैल्यू जरूर ही बढ़ा रहा होगा स्पेस के एस की वैल्यू से, दैट इज वाई ये स्पेस को छोटा बता रहा है ए से भी, है ना। चलो तो ये मिनिमम फंक्शंस भी काम कर गया, और कौन सा फंक्शंस बताए थे याद करो, कोई छोटा छोटे फंक्शंस बताए थे ना, एक फंक्शंस बताए थे सॉर्टेड, सॉर्टेड फंक्शंस, ये फंक्शंस क्या करता था, हमारे हमारे लिस्ट को सॉर्ट करता था, मतलब असेंडिंग टू असेंडिंग ऑर्डर में सजा देता था, यहाँ भी काम करेगा है ना। तो क्या करो तुम, स्ट्रिंग का नाम ए है ना, तो लगाओ ए, नहीं, प्रिंट ए, प्रिंट सॉरी सॉर्टेड लगा, और सॉर्टेड के अंदर पास कर दो तुम्हारा स्ट्रिंग जिसमें है, तो ए में ही हमारा स्ट्रिंग है, तो ये क्या करेगा, ये असेंडिंग ऑर्डर में प्रिंट कर देगा। असेंडिंग ऑर्डर कहने का मतलब जो सबसे छोटा होगा उस टाइप में प्रिंट करेगा, मतलब इसका एस्की कोड छोटा होगा। रन करो, देखो इन्होंने एस्की मतलब जिसका एस्की वैल्यू छोटा है उसके हिसाब से ये प्रिंट कर दिया, तो देखो स्पेस का एस्की वैल्यू सबसे छोटा होता है, तो 3 बार स्पेस आया होगा हमारे करेक्ट हमारे स्ट्रिंग में, उसके बाद ए ए मतलब ए छोटा होगा, उसके बाद ई आई के एम, देखो असेंडिंग ऑर्डर में सजा कि नहीं, सबसे लास्ट में वाई होता है, उसके बाद टी एस आर एम, उससे कम एम, तो ये असेंडिंग ऑर्डर में प्रिंट कर देगा जितने भी करेक्टर हैं अलग अलग सॉर्टेड फंक्शन। ठीक है, और कुछ फंक्शन छोटे टाइप में पढ़े थे क्या कल, इतना ही पढ़े थे ना, एक पढ़ा था रिवर्स, याद करो रिवर्स भी पढ़े थे ना, शिवा का आवाज लगा मुझे। तो मैं क्या करूंगा, हाँ रिवर्स इसमें पढ़ी अप्लाई, ठीक है, तो यहाँ पे करूँ प्रिंट रिवर्स, देखते हैं ये काम करता है या नहीं, प्रिंट रिवर्स है ना, ये नेम एरर दे दिया, सॉरी हमने रिवर्स का स्पेलिंग गलत लिखा, आर ई भी है ना, रिवर्स का स्पेलिंग सही तो है, गलत है, रिवर्स का स्पेलिंग गलत है, यस सही है, कैन एनीवन टेल मी, आर ई
सही है। सही तो है। और जब मैं इसे प्रिंट कर रहा हूँ तो ये एरर दे रहा है ना, नेम एरर है ना, ये नेम एरर दे रहा है, मतलब ये रिवर्स फंक्शंस यहाँ पे काम नहीं करेगा है ना। तो अलग अलग मतलब चीज पे अलग अलग ही काम करता है, ये मत समझना कि हर जगह पे लग जाएगा। तो लिस्ट वाला फंक्शंस अलग है, ये वाली चीजें अलग है। तो यहाँ पे देखो कि एक सम फंक्शंस काम नहीं किया, सम फंक्शंस काम किया था क्या? नहीं ना, तो सम फंक्शंस काम नहीं किया था है ना, डोंट वर्क, ये काम नहीं किया था, ये काम मेरा इट डजेंट वर्क, डजेंट वर्क ठीक है। और एक रिवर्स वाला भी ये नहीं पहचानता, इट डजेंट वर्क, तो कुछ कुछ अलग है, ये भी काम नहीं किया। ये तो छोटे छोटे में था, मतलब ये तो कॉमन वाली चीज में छोटा छोटा चीज हम लगा सकते थे, और भी बहुत सारा कल पढ़े थे हम है ना, लाइक अपेंड, इंसर्ट, वो सारा चीज पढ़े थे। तो देखते हैं वो सब काम। अब लिस्ट, तो आप ये स्ट्रिंग का अलग से फंक्शन से डाल देखते हैं हम लोग। अब आराम से आ जाओ लिस्ट में, स्ट्रिंग में। अब स्ट्रिंग के बारे में देखते हैं। तो सबसे पहली बात कि हमने एक स्ट्रिंग बनाया, आई एम अ गुड बॉय है ना, दिस इज अ स्ट्रिंग, दिस इज अ स्ट्रिंग, आराम से सीखते जाना। तो अब मैं एक फंक्शन से बता रहा हूं, ए डॉट इंडेक्स, ए डॉट इंडेक्स, और इसके अंदर मैं पास कर रहा हूं एक कैरेक्टर ओ नाम का। ओ देखो ये कैरेक्टर, यहाँ पे ये कैरेक्टर लेता है इसके अंदर, ओ नहीं, सिर्फ ओ लिख दोगे तो वो एरर दे देगा, इसके अंदर वो सिंगल कोटेशंस वाले देना पड़ेगा है ना, इंडेक्स वाले। इस पे ये क्या काम करता है, बस हम वही देखना चाहते हैं है ना, ए डॉट इंडेक्स ओ ठीक है। इसको रन करो, अभी ये कुछ काम नहीं करेगा, हमने कुछ प्रिंट किया ही नहीं तो ये क्या काम करेगा। यहाँ पे लिखो ए डॉट इंडेक्स, यहीं पे रन करके देख लेते हैं, और प्रेस किए थे ना, ये तो सेल है तो सेल पे तो हमको डायरेक्ट ये रन करके ही दे देगा ना, एंटर प्रेस करो तो 8 बता दिया। तो ये बता रहा है कि एक किस जगह पे है, तो तुम काउंट करो ये 8th पोजीशंस पे होगा, तुम काउंट करो। पहला 0 यहाँ पे, आई आई से स्टार्ट करो, 0 स्पेस हो गया 1 2 3 4 5 6 7 8, तो पहला 8, पहला ओ 8th इंडेक्स में पाया गया, इसीलिए उन्होंने ये बता दिया। तो किसी भी चीज का इंडेक्स जानना हो स्ट्रिंग के अंदर, तो ये फंक्शंस इंडेक्स जानने के लिए, कि कौन सा कैरेक्टर का कौन सा इंडेक्स है, किस पोजीशंस पे वो है, तो डेट विल गिव, डेट विल रिटर्न द इंडेक्स फंक्शंस राइट। ओके अब मुझे काउंट करना है कि वो कितने बार है हमारे स्ट्रिंग में। कभी कभी ऐसी भी जरूरत पड़े पड़ता है क्वेश्चंस में कि मुझे बताओ कि वो कितना बार यूज किया गया है, मैं काउंट फंक्शंस का यूज करूंगा। काउंट फंक्शंस क्या करता है, यहाँ पे प्रिंट ही करते हैं, तो यहीं से डायरेक्ट प्रिंट होते चलेगा, प्रिंट ठीक है, और इसके आगे भी प्रिंट लगाते हैं। तो ये प्रिंट काउंट करेगा ओ कितने टाइम्स है, 1 2 3 है ना, तो ये प्रिंट करना चाहिए 3, मेरा नेट देखो 8 पहले प्रिंट किया तो बताया ओ 8th पोजीशंस पे, और ओ बता रहा है कि 3 बार ओ को यूज किया गया है। तो काउंट फंक्शंस किस तरीके से यूज करता है ये समझ में आनी चाहिए ठीक है। चलो नेक्स्ट फंक्शंस है ए डॉट, अब ये भी पता लगा सकते हैं कि हमारा हमारा स्ट्रिंग किस वर्ड से स्टार्ट हो रहा है, हमारा स्ट्रिंग किस वर्ड से स्टार्ट हो रहा है, आई से स्टार्ट हो रहा है ना, लेकिन ये तो हम देख पा रहे हैं, लेकिन कभी कभी वो पूछेगा कि किस वर्ड से स्टार्ट हो रहा है ये बताओ, तो कौन सा फंक्शन यूज करेंगे, ए एस टी, एस टी ए आर टी, स्टार्ट विथ, स्टार्ट्स विथ, ये एक फंक्शन ही है, सॉरी स्टार्ट्स विथ ठीक है, ये फंक्शंस है स्टार्ट विथ, और इस फंक्शंस को यूज करो, इस फंक्शंस को यूज करो और डालो यहाँ पे क्या डालेंगे, यहाँ पे क्या डालेंगे, ये चेक करेगा, ये चेक करेगा कि तुम्हारा जो फंक्शन है, तुम वो चीज जो मेरे अंदर डाले हो उसी से स्टार्ट हो रहा है या नहीं। तो हम बोले कि क्या वो आई से शुरू हो रहा है,
आराम से सुनना, हमने बोला क्या वो आई से शुरू हो रहा है, तो अगर यदि आई से शुरू हो रहा होगा तो वो क्या देगा, ट्रू ना, तो हम इसको प्रिंट कराते हैं PRINT। तो ये बस बताएगा कि तुम जो चीज सोच रहे हो वो चीज सही है या नहीं है। हमने क्या सोचा कि हमारा स्ट्रिंग ए वाले जो स्ट्रिंग है वो आई से शुरू हो रहा है कि नहीं, हम बस गेस कर रहे हैं, लेकिन ये फंक्शन तुमको बताएगा कि तुम सही गेस कर रहे हो या गलत गेस कर रहे हो। तो ये गलत सही गेस है ना, आई से तो शुरू हो रहा है, तो रन करते हैं। ये देखो ट्रू बता दिया है ना। तुम बोलोगे कि नहीं, शायद स्ट्रिंग माई से शुरू, माई नेम इज कार्तिक, वो पहले लिखे थे ना, तुम बोलोगे नहीं माई से शायद शुरू हो रहा होगा स्ट्रिंग, तो तुम चेक करो ये फॉल्स दे देगा है ना। ये देखो फॉल्स दे दिया ना, ये देखो फॉल्स आ गया ना। तो एक्चुअल में सॉरी, ठीक है तो, अरे क्या मुसीबत है, ठीक तो एक्चुअल में ये फॉल्स दे दिया तुम्हें। तो तीन फंक्शंस हम अभी एक्सप्लेन किए, द फर्स्ट फंक्शन इज व्हाट इंडेक्स, ये तुम्हारे किस पोजीशंस पे है तुम्हारा कैरेक्टर वो बताएगा। टू टू थ्री गेस्ट आ गए हैं, इट्स राइट, इट्स परफेक्ट, यू कैन लीव, यू कैन लीव, यू कैन लीव, इट्स परफेक्ट। इंडेक्स फंक्शंस बताएगी कि किस वो पर्टिकुलर कैरेक्टर किस पोजीशंस पे है। काउंट फंक्शंस काउंट करेगा कि वो कैरेक्टर कितने टाइम है। स्टार्ट विद फंक्शंस बताएगी कि वो चीज से स्टार्ट हो रहा है या नहीं। चौथा फंक्शंस है कि ये भी चेक कर सकते हैं कि हमारा कैरेक्टर, हमारा स्ट्रिंग किस कैरेक्टर से एंड्स हो रहा है ना, गेस कर सकते हैं। तो एक आता है ENDS, एंड्स विथ, एक फंक्शन ही है एंड्स विथ, ठीक है। इस फंक्शन से हम बस सही या गलत का अंदाजा लगा सकते हैं कि किस चीज से एंडिंग हो रही है हमारी स्ट्रिंग। तो बॉय से स्ट्रिंग हो रहा है ना, एंड हो रहा है ना, तो ये देखो प्रिंट करो तो ये सही बोलेगा कि नहीं तुम सही गेस की हो कि बॉय से ही एंड एंड हो रहा है तुम्हारा स्ट्रिंग। देखो ये ट्रू दे दिया। तो ये चार फंक्शन है स्ट्रिंग में जिससे कि हम पता लगा सकते हैं। अच्छा मान लो स्ट्रिंग में इस तरीके से बहुत सारे फंक्शंस है ना, वो हम कैसे जानेंगे, वो हम किस तरीके से जानेंगे है ना। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, एक कीवर्ड है हेल्प, एक कीवर्ड है हेल्प, और उसके अंदर में str टाइप कर देंगे, ठीक है, और प्रेस एंटर करेंगे, सॉरी प्रेस एंटर करेंगे, और प्रेस जैसे ही एंटर किए, ठीक है, तो ये दिखा रहा है स्क्वीज्ड टेक्स्ट 502 lines, इसमें डबल क्लिक किए। तो जैसे ही डबल क्लिक किए तो देखो तुमको सारा फंक्शंस दिख जाएगा, जितना भी स्ट्रिंग के फंक्शन है बहुत सारा फंक्शंस है, उतना कौन बैठे पढ़ाने या फिर पढ़ने है ना, और जरूरत भी नहीं पड़ती, वो हाई लेवल वाली चीज है। तो जितना जितना कॉमन सब चीज है वो सब हम बताएंगे, लेकिन अगर यदि तुम एक्सप्लोर करना चाहो, कुछ ढूंढना चाहो, तो देखो ढूंढो, बहुत सब तुमको मिलेगा। हालांकि इतना यूज अभी होगा नहीं हमारे बेसिस पे, क्योंकि वो पाइथन बनाया गया, तो बड़ी बड़ी इंडस्ट्री, बड़े बड़े सॉफ्टवेयर चलता है, तो बहुत सारा चीज होगा ना स्ट्रिंग के अंदर। देखो दिख रहा है बहुत सारी चीजें, तो लेकिन इस पे जाने की जरूरत नहीं है, जो यूज का होगा हम बताएंगे, उतना सारा बता देंगे है ना। बहुत सारी चीजें तुम एक्सप्लोर कर सकते हो यहाँ जाके है ना, कितना इंडेक्स वाला फंक्शन है ये बताए ना अभी, इंडेक्स है ना, बहुत सारा इसी तरह से फंक्शन। देखो इज अलनम है, इज अल्फा है, इज एस्की है, इज डेसिमल है, तो इन सबसे बस चेक करते हैं, इज आइडेंटिफायर है, इज लोअर है, इज बहुत सारा फंक्शंस है। तो दिस इज हाउ यू कैन सी दैट देर आर वेरियस टाइप्स ऑफ फंक्शंस इनसाइड द स्ट्रिंग। हाउ कैन यू डू दैट, तो यू विल टाइप द हेल्प, एंड इनसाइड द हेल्प यू विल पास str, एंड यू विल प्रेस एंटर। व्हेन यू विल प्रेस एंटर यू विल फाइंड अ डायलॉग बॉक्स दैट इज स्क्वीज्ड, एंड यू विल व्हेन यू विल डबल क्लिक ऑन दैट यू विल फाइंड ऑल टाइप्स ऑफ मेथड्स which is present inside the string method, right? Now, तुमको कुछ हम बता रहे थे, मैं तुम्हें ये बता रहा था कि कुछ फंक्शंस बता रहा था, तो ये चार फंक्शंस बताए, और भी फंक्शंस बताते हैं। एक फंक्शन आता है अपर, ए डॉट यू डबल PER,
ये फंक्शंस क्या करता है, अपर फंक्शंस क्या करता है, एक है स्ट्रिंग का नेम है और डॉट लगा के अपर फंक्शंस लगा रहे हैं, और अपर फंक्शंस लगाओ ठीक है ए डॉट अपर, तो ये क्या करेगा कि हमारे स्ट्रिंग को टोटल का टोटल कैपिटल में वो कर देगा कन्वर्ट। अब तुम प्रिंट करो प्रिंट करो ए को, रन करो, देखो अच्छा काम नहीं किया, यहीं पे प्रिंट करो आप ठीक है। अंतर समझना, रन कर रहा हूं, ये देखो पहले ये प्रिंट कर दिया ना आई एम ए गुड बॉय, लेकिन इस तरीके से ये क्यों नहीं कर रहा था, पहले हम ए डॉट अपर लिख रहे थे, ये बोल रहा है कि हम ओरिजिनल में चेंज करने नहीं देंगे, दैट इज स्ट्रिंग इज इम्यूटेबल, ओरिजिनल में कुछ चेंज ही नहीं होगा, लेकिन ए डॉट अपर लगा के जिस समय तुम फंक्शंस का यूज करोगे उस समय वो काम कर देगा, लेकिन जब तुम सिर्फ ए प्रिंट करोगे तो वो प्रिंट नहीं करने वाला, वो चेंज नहीं कर देगा, अपर में चेंज नहीं करेगा, जो ओरिजिनल वही प्रिंट करेगा, इसीलिए जब ये वाला सेंटेंस चल रहा है तो वो ओरिजिनल वाला चीज ही प्रिंट कर रहा है, लेकिन इसके अंदर जब फंक्शंस यूज कर रहे हैं तो बोलते हैं जब फंक्शंस यूज करोगे तो तुम उसकी हेल्प से वो जो करना चाहता है वो कर सकते हो, लेकिन उसको हम चेंज करने नहीं देंगे, ओरिजिनलिटी को चेंज नहीं करने देंगे, ए जो है वही ए रहेगा ठीक है। लेकिन लिस्ट में ऐसा नहीं होता था, लिस्ट को एक बार सॉर्ट कर दिए थे तो हमेशा के लिए सॉर्ट हो जाता था, हमेशा के लिए असेंडिंग ऑर्डर में सज जाता था, यहाँ पे वैसा नहीं होगा, तो दैट्स व्हाई स्ट्रिंग इज नॉन एज इम्यूटेबल राइट ओके। एक है इसी तरीके से ए डॉट लोअर ए डॉट अपर हुआ, अब मान लो यहाँ पे हमने कैपिटल में लिखा था, आई एम भी लिखा था कैपिटल में, कभी कभी ऐसा होता है कि यूजर्स को पता ही नहीं कि किस चीज में एंटर करें, वो जो मन सो भी डाल सकता है, लेकिन प्रोग्रामर क्या होता है कि उसको कन्वर्ट कर देता है लोअर में, तो हम क्या करेंगे, एक फंक्शन है लोअर करके, तो ये फंक्शन जब हम स्ट्रिंग में अप्लाई करेंगे ए डॉट लोअर स्ट्रिंग में अप्लाई जब करेंगे, और वो क्या करेगा कि हमारे स्ट्रिंग को ए डॉट लोअर लिखने से हमारे स्ट्रिंग का जो मतलब कैपिटल में पहले जो कुछ भी कैपिटल में था लोअर में जो था तो वो ठीक ही है, जो कुछ कैपिटल में था उसको वो चेंज कर देगा लोअर केस में, है ना, रन करो तुम देखो वो चेंज हो जाएगा, है ना, देखो तो पहले कैपिटल में चेंज हुआ अब देखो स्मॉल में चेंज कर दिया सारे वैल्यू को ठीक है। तो ये कुछ फंक्शंस है जो कि डेली बेसिस पे स्ट्रिंग में काम होता है, डेली बेसिस पे होता है स्ट्रिंग पे, तो इतना फंक्शंस जरूरी है, और कुछ कुछ फंक्शंस छोटा छोटा फंक्शंस ये वाला बताया ना, लेन है, सम है, मैक्स है, मिनिमम है, सॉर्टेड है, रिवर्स है, जिसमें सम और मैक्स रिवर्स काम नहीं करता, तो कौन कौन सा फंक्शन हम आज अभी बताए, द फर्स्ट फंक्शन इज व्हाट, द फर्स्ट फंक्शन इज व्हाट, इंडेक्स ना, डॉट लगा के इंडेक्स, तो एस टी आर लिखते हैं स्ट्रिंग के लिए और डॉट लगा के इंडेक्स लगाओ, ये फंक्शंस बताए तुम लोगों को, ये फंक्शंस करने के बाद str डॉट काउंट, ये काउंट करेगा पर्टिकुलर एलिमेंट को, है ना, str डॉट starts with ये भी एक फंक्शन है स्ट्रिंग में, str डॉट ends with ये भी तो एक फंक्शन है, और str डॉट काउंट ये भी एक फंक्शन है जो काउंट करेगा पर्टिकुलर तुम्हारा ये तो लिख चुके हैं, और फंक्शन है str अपर और लोअर, अपर और लोअर अपर फंक्शन है और str लोअर फंक्शन है, बस इतना इनफ है स्ट्रिंग में काम करने के लिए, और सीख जाएंगे धीरे धीरे, है ना, यूज करते करते एक्सप्लोर कर लेंगे, और अगर यदि तुम्हें ज्यादा जानने की जरूरत है तो फिर यहाँ पे करो हेल्प मोड में जाओ, अभी इस पे क्या बोलते हैं सेल पे जाके गो टू सेल और वहां पे जाने के बाद हम क्या करेंगे हेल्प लिखेंगे, हेल्प लिख के उसमें पास कर देंगे str, तो यू विल बी एबल टू विजुअलाइज ऑल द फंक्शंस व्हिच इज प्रेजेंट इनसाइड द क्लास स्ट्रिंग राइट। So this is some kinds of functions which you can use in a string. Okay. और भी string के बारे में कुछ बताते हैं।
ठीक है, जो बाकी है आई एम डिलीटिंग इट। ठीक है, अब अच्छा कॉन्सेप्ट एक देखते हैं। सपोज ये मेरा स्ट्रिंग है, ये मेरा क्या है, स्ट्रिंग है, तो एक स्प्लिट फंक्शंस होता है। अब ये जो है ना बहुत इंपॉर्टेंट है, स्प्लिट फंक्शंस, इसका यूज बहुत ज्यादा होता है। स्प्लिट फंक्शंस क्या करता है कि हम स्प्लिट कर सकते हैं, स्प्लिट कर सकते हैं वो कैसे, तो प्रोग्रामिंग करके ही बता सकते हैं। सपोज ये मेरा स्ट्रिंग है आई एम अ बॉय, जस्ट ऑब्जर्व करना, हम पहले बना लेते हैं ए डॉट, हमने क्या किया एक एक्स वाला वेरिएबल लिया और इसमें लिखा ए डॉट स्प्लिट, ए डॉट स्प्लिट, और हम स्प्लिट में क्या पास कर दिए, तुम जिस चीज से स्प्लिट करना चाहते हो, दो भाग में तोड़ना चाहते हो, ये स्ट्रिंग पूरा है, उस पूरे स्ट्रिंग को दो भाग में तोड़ना चाहते हो, मतलब तुम बोलना चाह रहे हो कि ए आई से लेकर गुड तक एक भाग होना चाहिए और जी से जितना भी आगे जो कुछ भी लिखा हुआ है वो अलग भाग होना चाहिए, तो तुम यहाँ पास कर दो जी, यहाँ पास कर दो क्या जी को, जैसे ही ये पास कर देंगे ना वो दो भाग में बट चुका होगा, है ना, दो भाग में क्या हो चुका होगा, बट चुका होगा, और हम प्रिंट करते हैं यहाँ पे एक्स को, देखो क्या होता है। ठीक है, तो देखो इन्होंने क्या किया, इन्होंने क्या किया, ये एक लिस्ट बना दिया, स्क्वायर ब्रैकेट लिस्ट हुए तो पहचान रहे हो ना, स्क्वायर ब्रैकेट कल को ही बताएं, जहां पे भी स्क्वायर ब्रैकेट दिख जाए वहां पे लिस्ट है, और उन्होंने लिस्ट में दो चीज को रखा, एक पहला चीज क्या, जिसे जिसे जितना भी साइड इधर लेफ्ट साइड था उसको प्रिंट किया, और दूसरे साइड में जिसे जो उस साइड था उसको वो प्रिंट कर दिया। फिर से दिखा रहा हूं, देखो जी से पहले कौन कौन है, आई है, स्पेस है, ए है, एम है, स्पेस है, ए है और स्पेस है, इतना ही चीज है ना, तो तुम देखो जी से पहले कौन कौन था, आई है, स्पेस है, ए है, एम है, स्पेस है, ए है और ए है, स्पेस है, तो जी से पहले वाले को एक एलिमेंट और जी से बाद वाले को एक एलिमेंट, और जी को वो प्रिंट नहीं किया, जी को वो प्रिंट नहीं किया, तो हम यहाँ पे याद क्या रखेंगे कि स्प्लिट फंक्शंस ऑलवेज रिटर्न्स अ, बताओ कोई, इट विल क्या रिटर्न करता है, इट इज ऑलवेज रिटर्न, इट विल ऑलवेज रिटर्न अ लिस्ट इन विच, इन विच, इन विच यू विल गेट, गेट, गेट द सेपरेटेड कंपोनेंट्स। बहुत काम का चीज है, इस पे बहुत क्वेश्चंस बन जाएगा, बहुत सारा क्वेश्चंस बन जाएगा, यू डोंट बिलीव, बहुत क्वेश्चंस बनता है इस पे स्प्लिट फंक्शंस में। तो हम अगर यदि चाहें कि किसी भी चीज को अलग करना, जैसे जी से पहले इस वाला चीज हो गया और ए से वाले ए, जी के बाद वाला चीज एक्स में चले गया, और एक्चुअली एक्स में गया कि एक लिस्ट बन गया, एक्चुअली एक्स यहाँ पे क्या लिस्ट ही है, तो स्प्लिट फंक्शन हमेशा लिस्ट ही रिटर्न करता है, कभी स्ट्रिंग रिटर्न नहीं करता, वो लिस्ट के फॉर्म में, लिस्ट में ही वो रिटर्न कर देगा दो पार्ट को। ठीक है, तो स्प्लिट फंक्शन ऑलवेज रिटर्न अ लिस्ट। अच्छा तुम चाह रहे हो कि नहीं हम इस पे इसको हम दो भाग में बांट दिए, ठीक है, बांटने के बाद तुम ज्वाइन भी करना चाहोगे ना, हाँ? अब तुम चाह रहे हो कि इसका यूज क्वेश्चंस जब तुम पाओगे ना तो इसका ज्यादा इंपॉर्टेंस समझोगे, हम तो बस यहाँ पे स्प्लिट फंक्शंस का बता ही देंगे यूज क्या, लेकिन जब तुम क्वेश्चंस इस पे देखोगे ना करके तो फिर तुम्हें पता चलेगी इसकी इंपॉर्टेंस क्या है। ठीक है, तो स्प्लिट फंक्शंस बस अभी के लिए इतना जानो, जब हम क्वेश्चंस तुम लोग को दे देंगे तो फिर वहां पे समझ में आएगा कि स्प्लिट फंक्शंस का यूज किस तरीके से करें, अभी मैं कैसे बताऊं मुझे भी समझ में नहीं आ रहा है। तो स्प्लिट फंक्शंस बस इतना जानो कि तुम सेपरेट करना चाहते हो किसी भी चीज से, मतलब एक पार्ट को तुम किसी भी चीज से, मान लो जी बोलो कि जी से पहले वाला चीज एक पार्ट में हो जाना चाहिए, जी के बाद एक पार्ट में हो जाना चाहिए, तो स्प्लिट फंक्शंस का यूज कर सकते हो, है ना। चलो एक है ज्वाइन, ज्वाइन तो वो फंक्शंस क्या करता है, एक है ज्वाइन, तो देखो हम क्या किए, स्प्लिट फंक्शंस का अभी तुम लोग को कुछ देर के लिए हटाते हैं, बस इसका काम समझा, मैं क्वेश्चंस लेंगे उस पे, डोंट वरी अबाउट दैट। एक एक्स लिए और इस पे एक स्ट्रिंग पास किए, माय नेम कार्तिक,
जस्ट सी एंड ऑब्जर्व, माय नेम इज कार्तिक, ठीक है। मैं क्या कर रहा हूँ, एक्स इक्वल टू कुछ अलग लो, कुछ अलग वेरिएबल लो, यहाँ पे ले लो, सॉरी ठीक है, वाई वाई ले लीजिए, अच्छा वाई ले लो, ठीक है वाई, वाई इक्वल टू ले लेते हैं हम एक्स डॉट स्प्लिट, मैंने बोला स्प्लिट करो, कहाँ से स्प्लिट करो, स्पेस जहाँ पे है ना, स्पेस वाली चीजों से स्प्लिट कर दो। तो पहला स्पेस कहाँ पे तुमको दिखेगा, माई के बाद स्पेस है ना, तो माई वाला चीज एक पार्ट हो जाएगा और एन एम सी के बाद एन से लेकर लास्ट के तक एक वाली चीज हो जाए, एक दूसरा कंपोनेंट हो जाएगा और अलग अलग हो जाएगा दोनों बेचारा, है ना, एम वाई एक अलग और यहाँ से एन से लेकर के तक अलग हो जाएगा, ठीक है। ये अलग जब हो गया, अलग जब हो गया तो अब हम क्या कर रहे हैं, अब हम क्या कर रहे हैं कि वापस इसको क्या कर रहे हैं, हम रिवर्स कर रहे हैं, वापस क्या कर रहे हैं, हम क्या लिखे हैं y डॉट रिवर्स, बस अभी ऑब्जर्व करो देखो क्या होता है, y डॉट रिवर्स, ये रिवर्स फंक्शन क्या करेगा, उल्टे तरीके से प्रिंट कर देगा ना, मतलब कहने का मतलब क्या हुआ, लिस्ट ये जो y डॉट, अभी तुम लोग नहीं समझोगे इसको, इसको हम कमेंट कर रहे हैं, ये क्या करेगा, x डॉट स्प्लिट क्या करेगा, इसको हम रन करके दिखाते हैं, ऑब्जर्व करना, देखो इन्होंने क्या किया, सॉरी ये प्रिंट हमने नहीं किया ना, वहां पे प्रिंट था, ये हमने प्रिंट किया y को, अब देखो कि क्या काम करता है स्प्लिट फंक्शन, देखो इन्होंने क्या, इन्होंने किया my एक पार्ट में, ये लिस्ट, ये तो पहले लिस्ट बना दिया, लिस्ट बनाने के बाद इन्होंने my को अलग कर दिया, नेम को अलग कर दिया, इच को अलग कर दिया और कार्तिक को अलग कर दिया, ये चार पार्ट में इसलिए बांटा कि इसको दिखा यहाँ पे चार स्पेस दिखा, तो हमने बोला था कि इसको डिविजन करो किस बेसिस पे, जहां जहां स्पेस दिखे उसके बेसिस पे डिवाइड कर दो, स्प्लिट फंक्शंस का वही तो काम होता है कि जिसके बेसिस पे तुम डिवाइड करने बोलोगे, हमने बोला कि स्पेस के बेसिस पे डिवाइड करो, तो स्पेस से सेपरेटेड जो जो चीज भी स्पेस से सेपरेटेड होगा वो चीज को वो अलग कंपोनेंट बना देगा और उस अलग अलग कंपोनेंट्स को जाके लिस्ट के अंदर रख देगा, तो वही तो किया इन्होंने, देखो माई को अलग कर दिया, नेम को अलग कर दिया, इस को अलग कर दिया, कार्तिक को अलग कर दिया, क्यों, क्योंकि हर एक सेपरेटेड है एक स्पेस से, यहाँ भी स्पेस है, यहाँ भी स्पेस है, यहाँ भी स्पेस है ना। अब देखो अब हम कर रहे हैं, ये तो सेपरेट हो गया, सेपरेट होके कहाँ चला गया, एक लिस्ट में, अब हम क्या कर रहे हैं, वाई डॉट रिवर्स लिख रहे हैं, वाई एक लिस्ट है ना, वाई एक लिस्ट है ना, है ना, और उसको हम रिवर्स कर रहे हैं, मतलब उल्टा कर रहे हैं, लिस्ट तो कल पढ़ा चुके हैं, अब उसको उल्टा कर रहे हैं, तो उल्टा कर रहे हैं तो क्या पहले प्रिंट होना चाहिए, पहले कार्तिक होना चाहिए प्रिंट, फिर इज होना चाहिए, फिर नेम होना चाहिए, फिर माई होना चाहिए, तो अब तुम प्रिंट करो वाई, तो तुमको यही प्रिंट दिखेगा, प्रिंट करो वाई, तुमको क्या दिखेगा, एक लिस्ट दिखेगा लेकिन माई नेम इज कार्तिक नहीं दिखेगा, कार्तिक इज नेम माई दिखेगा, रन करो, देखो कार्तिक इज नेम माई, है ना, तो स्ट्रिंग को पलटा दिए कैसे, देख रहे हो, है ना, मतलब पलटाए नहीं, हम किसी चीज को सेपरेट किए और उस सेपरेट के बेसिस में हम पलट दिए, एक्चुअल में ये भी सही चीज नहीं है, है ना, कोई होता है ना कि उल्टा सीधा एक समान, मतलब उस टाइप में करो, तो पहले होना चाहिए इस तरह से, कार्तिक इज नेम माई, मतलब ये रिवर्स किए हम किस बेसिस पे, कि स्पेस के बेसिस में पहले तोड़ दिए और हर एक कंपोनेंट्स को जस्ट पलट कर दिए, मतलब पलटा दिए, तो ये चीज है रिवर्स फंक्शंस में काम कर सकते हैं, मतलब स्प्लिट फंक्शंस किस तरीके से काम किया, तुम लोगों को थोड़ा थोड़ा स्प्लिट फंक्शंस का यूज समझ में आ रहा होगा, क्योंकि यहाँ पे चार तीन स्पेस है, तीनों स्पेस छोड़ के जो जो अलग अलग कंपोनेंट्स था उसको एक लिस्ट में डाल दिया और लिस्ट को फिर पलटा दिया, तो ये काम है स्प्लिट फंक्शंस का। एक और फंक्शन होता है ज्वाइन, अब मान लो ये तो बेचारा टूट गया है ना, बिखर गया चार भागों में, ये बिखर गया, लेकिन अब हम चाह रहे हैं कि नहीं, अच्छा चार भाग में बिखर के उसको हम लोगों ने पलटा भी दिया, मतलब पहले स्टार्टिंग हो रहा था माई से, अब स्टार्ट हो रहा है बेचारा नाइन से, अब हम चाहते हैं कि सबको जोड़ दें एक समय में पहले, लेकिन अभी जोड़ना मतलब क्या हुआ, देखो
अब ये दिख कैसे रहा है, कार्तिक इज नेम माइना, लेकिन ये दिख रहा है एक कोमा कोमा लगा के दिख रहा है, हम ये नहीं चाहते हैं। हम चाहते हैं कि मेरा स्ट्रिंग किस तरीके से दिखे, जिस तरीके से माई नेम इज कार्तिक लिखा है ना, इसी तरीके से दिखे कार्तिक इज नेम माई, है ना। लेकिन वो लिस्ट में नहीं देखी, नहीं दिखी। तो एक फंक्शन होता है ये वाला, देखना हमने क्या था स्पेस से सेपरेट ना, तो अब हम क्या करें उसको ज्वाइन कर देंगे। अब हम उसको क्या कर देंगे, ज्वाइन कर देंगे। ये देखो स्पेस डाल दिया, डबल कोटेशन के अंदर स्पेस डाल दिया और डॉट लगा के ज्वाइन लगाओ, ज्वाइन। अब बोल दिए कि इसको ज्वाइन करो भाई, और ज्वाइन किसको करो, वाई को ना, वाई के अंदर वो बिखरा पड़ा हुआ चीज वाई के अंदर है, तो वाई को ज्वाइन करो। और ज्वाइन किससे करो, तो ये डबल कोटेशन के अंदर जो चीज भी दोगे तो वो ज्वाइन हो जाएगा। तो हमने दिया स्पेस, तो वो स्पेस से ज्वाइन हो जाएगा। अब तुम प्रिंट करो वाई को, अब तुम प्रिंट करो वाई को। बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, एक बार में हो सकता ना समझ में आए, प्रैक्टिस वाली चीज है। देखो अच्छा, इन्होंने क्या क्या कुछ गड़बड़ किया काम, क्या ये काम अभी नहीं किया अच्छे तरीके। जॉइन के बाद वो डबल इनवर्टेड वाला लगा दे तब होता शायद। जॉइन के बाद तुम क्या बोल रहे हो, डबल इनवर्टेड लगाना? ना ना, ऐसा नहीं होता जॉइन फंक्शंस में। जस्ट वेट फॉर द टाइम बीइंग, जस्ट वेट। हम यहां पे लिख रहे हैं हेलो, देखो क्या काम करते हैं, है ना। एक सेकंड, फॉर द टाइम बीइंग जस्ट वेट। इसको हटाओ, y को ब्रैकेट से हटा दीजिए, join y को ब्रैकेट से हटा दीजिए, join वाला y को भी हम ये प्रिंट को भी हटा रहे हैं। बहुत सारा प्रिंट हो रहा है, कंफ्यूज हो जाते हैं कहां क्या प्रिंट हो रहा है। अब तो हम एक ही चीज प्रिंट कर रहे हैं ना, प्रिंट y। अब देखो ये प्रिंट करो, है ना, अभी भी ये काम नहीं कर रहा। जस्ट फॉर द टाइम जस्ट वेट। क्या बोल रहे थे अब बोलो शिवा? बोल रहे कि ज्वाइन के बाद जो वाई है ना वो ब्रैकेट में ना रख के सिर्फ वाई रखिए। अच्छा, ज्वाइन वाई तुम बोल रहे हो, ज्वाइन के बाद सिर्फ वाई लिखूं? अच्छा पूरी करके देख लेते हैं, लेकिन मुझे नहीं लगता वो काम करेगा। ज्वाइन वाई तो कोई वो एरर दे देगा, सिंटैक्स एरर। वहां पे स्पेस दे दीजिए, ज्वाइन स्पेस वाई। अच्छा स्पेस दे देता हूं, ठीक है। लेकिन ये काम नहीं करेगा मुझे लग रहा है, ये गलत दिखा रहा है, इनवैलिड सिंटैक्स दिखा रहा है। नहीं ये काम करेगा, डोंट वरी, ये जिस तरीके से काम करेगा डोंट वरी फॉर इट। ये हमने क्या कि वाई को मैंने रिवर्स किया, और रिवर्स करने के बाद यहां पे पुट कर दिया वाई, ठीक है, हमने कर दिया पुट वाई, ठीक है। और प्रिंट को यहां पे डालो, अब देखते हैं काम करता है या नहीं। प्रिंट के अंदर इस चीज को डाल दिए, फंक्शंस को, देखो काम कर गया ये, ठीक है। अच्छा फिर से मैं करता हूँ, इस प्रिंट को हटाते हैं, ठीक है, और प्रिंट को हटाने के बाद अब हम यहाँ पे प्रिंट कर रहे हैं वाई को। ये ओरिजिनल वाई को प्रिंट करेगा, वाई जो ऊपर में है ना, ये इस चीज को चेंज नहीं करता। देखो कार्तिक इसने मैं ये लिस्ट ही कर दिया, तो कहने का मतलब ये फंक्शंस के अंदर, प्रिंट फंक्शंस के अंदर इसको डालना पड़ेगा, है ना। प्रिंट ये करो तो ये काम कर देगा। तो ज्वाइंट फंक्शंस क्या करता है, टूटा हुआ चीज को ये ज्वाइन कर देगा। तो अलग अलग पार्ट में बिखरा पड़ा था, अब मैं जब इसे प्रिंट कर रहा हूँ, है ना, तो देखो सबको मिला दिया लिस्ट में। अब ये रिटर्न नहीं कर रहा, हर एक पार्ट को दिखा नहीं रही कि कार्तिक अलग है, इज अलग है, नेम अलग है, माई अलग है, सबको एक में मिला दिया, वो मिक्सिंग कर दिया, है ना। पहले था क्या, माय नेम इज कार्तिक, अब देखो उल्टा जस्ट दिखा रहा है, पहले लास्ट में कार्तिक था, तो कार्तिक इज नेम माय दिखा रहा है, है ना। तो स्प्लिट और ये ज्वाइन फंक्शन से दो बहुत काम का चीज है, बहुत क्वेश्चंस बनता है इस पे, है ना। तुम लोग अप्लाई करना अपना नाम को, मतलब उल्टा करना अपना नाम को अलग अलग विचित्र ढंग से, तुम लोग क्या कर सकते हो, तो प्रिंट कराने का सोचना कि कैसे उल्टे तरीके से नाम प्रिंट करूं, ये है तो वो कैसे करूं, तो ये स्प्लिट और ज्वाइन फंक्शन से सारा हो जाएगा। बट टेक्निक के साथ इसको यूज करो, अलग अलग चीज
अलग अलग जगह पे अलग अलग तरीके से लिखो तो ये होगा काम। ठीक है, ठीक है, ये तो हो गया फंक्शंस, स्प्लिट फंक्शंस और ज्वाइन फंक्शंस। ठीक है, एक तुम लोगों को बताए, ये डबल कोटेशन के अंदर दो, यहाँ पे जिस चीज से भी तुम ज्वाइन करना चाहते हो, मान लो स्पेस है तो ये डाल दो और डॉट लगा के ज्वाइन फंक्शंस, और इसके अंदर आर्गुमेंट्स पास कर दो, ये भी फंक्शंस बता चुके। अब मैं बता रहा हूँ कि यूजर से इनपुट कैसे लेंगे स्ट्रिंग, तो हम क्या करेंगे, कुछ बोल रहे हो क्या शिवा? पेन और कितना देर करवाएंगे? जस्ट 39, 59 हुआ ना, तो जस्ट अब खत्म ही हो जाएगा स्ट्रिंग, डोंट वरी फॉर 5 to 10 मिनट्स खत्म ही हो जाएगा स्ट्रिंग। इंटर, हम लीव कर दें, वीडियो देखें। ठीक, तुम लीव करो। इंटर, यूजर से इनपुट कैसे लेंगे, प्रिंट एक n इक्वल टू इनपुट फंक्शन से का होता है। ठीक है, इनपुट फंक्शंस डाल दो, अब तुम यूजर्स को बोलो कि पहले यहाँ पे प्रिंट करा दो, पहले यहाँ पे क्या करो, प्रिंट करा दो, ऊपर में ही पहले प्रिंट कराएंगे ना, सॉरी, एक मैसेज करा दो यूजर्स को, प्रिंट इंटर इंटर योर कुछ भी, इंटर योर नेम ही बोल देते हैं। ठीक है, और वो जो नेम इंटर करेगा, और ठीक है, एक चीज है, इनपुट तो हम पहले भी लगाते थे ना, ये इनपुट लेना तो तुम लोग जानते हो ना, एन इक्वल टू इनपुट ऑलरेडी है, यही यही सेम फॉर्मेट लिए मिलेगा, इंटर योर नेम, ये एक्सेप्ट कर लेता है ना, इसमें कुछ अलग टेक्निक है नहीं, इनपुट इंटर योर नेम, ये काम करेगा, एन में चले जाएगा, प्रिंट कराओ एन को, तुम कितना ही बड़ा लिखो ये काम कर लेगा, इस थिंग में ही एक्चुअली लेता है इंट एन। लोगों को इंटीजर में जरूरत होती थी तो हम इंट उसके आगे में लगाते थे कन्वर्ट करने के लिए, मैंने नेम प्रिंट कर दिया कार्तिक ले लिया। तो इनपुट पे यूजर से इनपुट तो इस तरीके से लेने हम लोग पहले भी जानते थे। ठीक है, लास्ट एक लास्ट है, लास्ट टॉपिक ये है, एक यहाँ पे स्लाइसिंग ऑपरेटर होता है स्ट्रिंग में। ठीक है, स्लाइसिंग ऑपरेटर, स्लाइसिंग ऑपरेटर क्या करता है, देखो सपोज ये मेरा स्ट्रिंग है, हमने एक बनाया ए इक्वल टू माई नेम इज कार्तिक, नेम इज कार्तिक, तो मेरा एक ऑपरेटर है, और इस ऑपरेटर्स में मैं स्लाइसिंग करना चाहता हूँ, मतलब हम चाहते हैं कि 0 से 5 तक इंडेक्स वाले कैरेक्टर को प्रिंट करूं और बाकी को छोड़ दूं, है ना, तो इस तरीके से, जैसे क्या क्या मतलब समझ नहीं आ रहा होगा, तो हम बोले प्रिंट ए, ए के अंदर स्लाइसिंग कैसे करते हैं, देखो हमने बोला स्टार्ट करो 1 से, कोलन लगाओ, यहाँ पे कोलन लगाते थे, और जाओ कहाँ तक, 5 तक जाओ, और कोलन 1 लगाते हैं, देखो ये काम क्या करेगा, इसका मतलब हुआ कि इंडेक्स नंबर 1 से चलो कहाँ तक, 5 तक, तो यहाँ पे काउंट करो, पहला कौन है, 0 0 पे एम, 1 2 3 4 5, ये तो पक्का है एम तक ही जाएगा, एम से आगे वो जाने वाला नहीं है, तो 1 से स्टार्ट होगा, मतलब 1 कौन है, वाई, तो वाई से लेकर एन एम तक प्रिंट होगा, एम तक प्रिंट होगा, ये 1 क्या बता रहा था कि एक एक स्टेप चलना है, ये लास्ट वाला 1 बता रहा था ए कि एक एक स्टेप चलना है, तो ये क्या एक्चुअली में प्रिंट करेगा, वाई से लेकर एम तक ही प्रिंट करेगा, तो अभी से मैं रन कर रहा हूँ, देखो वाई एन ए प्रिंट किया, मतलब लास्ट ये जस्ट उसी तरीके से है, एक पढ़ा एक बताया था ना, अरे रेंज वाले फंक्शंस में, कि ये जो सेकंड वाला चीज होता है वो प्रिंट नहीं करेगा, मतलब 5वां वाला चीज प्रिंट नहीं करेगा, और स्टार्ट होगा 1 से, और ये क्या बताता है, स्टेप्स कितना हम इंक्रीमेंट या डिक्रीमेंट करते हैं, तो स्लाइसिंग ऑपरेटर यहाँ पे स्ट्रिंग में काम करता है इस तरीके से, है ना, तो तुम जो चीज भी प्रिंट कराना चाहते हो इंडेक्स की मदद से उतना ही प्रिंट कराओ, उससे ज्यादा की आवश्यकता नहीं है तो वो प्रिंट नहीं कराओ, तो स्लाइसिंग ऑपरेटर का यूज हम कर सकते हैं इस तरीके से। ठीक है,
सोच रहे हो कि नहीं, एक से लेकर इंडेक्स नंबर 10 तक जाएं और दो दो स्टेप्स करके लें। तो दो दो स्टेप्स मतलब पहले प्रिंट होगा, वाई प्रिंट होगा, लेकिन वाई के बाद स्पेस प्रिंट नहीं होगा, एक दो, फिर एन प्रिंट हो जाएगा, फिर ए प्रिंट नहीं होगा, फिर एम प्रिंट हो जाएगा, इस तरीके से। तो दो दो स्टेप्स आगे बढ़ जाएगा। अब मैं प्रिंट कर रहा हूँ, देखो वाई एन एम एस, ये प्रिंट हो गया। मतलब देखो वाई कहाँ पे था, वाई वाई तो पहले पे, ए पहला पे था, ये हो गया, पहले वाले इंडेक्स पे था तो ये हो गया। फिर एन को प्रिंट किया, एन देखो कहाँ पे, एक स्टेप करेक्टर को छोड़ दिया वो, क्योंकि उसको दो दो स्टेप लेना, और प्रिंट कर दिया एन को। फिर ए को छोड़ दिया, प्रिंट कर दिया एम को। फिर ए को छोड़ दिया, प्रिंट कर दिया, फिर दो स्टेप्स लिया, मतलब इसे स्टेप्स, दो दो स्टेप्स लेके वो प्रिंट कर देगा। ये स्लाइसिंग ऑपरेटर यहाँ पे यूज कर सकते हैं, ठीक है। अच्छा, स्लाइसिंग ऑपरेटर पे क्वेश्चंस पे ही तुम लोगों को समझ में आएगा बेसिकली, बस हम यहाँ पे काम समझा दी कि स्लाइसिंग ऑपरेटर काम करता है, ठीक है। तो तुम लोग ट्राई करना कि लिस्ट और स्ट्रिंग को इतना जल्दी जल्दी कवर करें, है ना, क्वेश्चंस बनाओ, नहीं तो आगे समझ में भी नहीं आएगा, फिर मजा भी नहीं लगेगा। तो क्वेश्चंस वगैरह बनाओ, बहुत सारा लिस्ट में हम क्वेश्चंस दिए हैं एक्चुअल में, ठीक है। शिवा तुम बनाए थे लिस्ट वाला क्वेश्चंस क्या? पहला वाला बनाया, पहला वाला, बस पहला क्वेश्चंस बनाया हो ये बोल रहे हो? हाँ बस पहला वाला ही बना, तो बस पहला वाला ही बना। अच्छा, ऐसा था क्या, हार्ड लग रहा था क्या? वैसा तो है नहीं कुछ, पहले पहले हमको मतलब थोड़ा समझ में नहीं आ रहा था, फिर उसके बाद पहला वाला बना है, वही बना। अलग से क्वेश्चन सेशन ले लेंगे ना, उसमें क्या दिक्कत है, लेकिन पहले ट्राई करो, ट्राई करने पे क्या होगा, दिमाग खुलेगा धीरे धीरे। खैर मुझके तो बिजी था कुछ दिन, तो आज से ट्राई करना तुम भी मुझको, है ना, पहले देख लेना वीडियो एक बार अच्छे तरीके से, उसके बाद फिर भी ट्राई करना। तो यही चीज है, देखो एक चीज है तुम दोनों को हम बताना चाह रहे हैं, मान के चलो कि अभी सारे लोग घर पे हैं, ठीक है, बस ऐसे जनरल टॉक, ऑल आर इन होम, मान के चलो कि ओपन होने पे, व्हेन द कॉलेज विल रीओपन, सोच के देखो ना कितना बिजी सारे लोग नहीं हो जाएंगे, कि एक तो वहाँ पे जाओगे, मतलब कॉलेज की तो कुछ डिस्टेंस होगा, वहाँ पे जाना आना, तो टाइम तो और भी इंगेजमेंट हो जाएगा ना, तो वहाँ पे जाके तुम अलग से कुछ नहीं कर पाओगे। इवन अभी तो ऑनलाइन सिस्टम है, तो फिर सीए वगैरह का भी उतना प्रेशर नहीं पड़ता, लैब असाइनमेंट सारा चीज़ हो जाता है, सब जो ऑफलाइन जब स्टार्ट हो गया ना, तो सारी चीज़ें तुमको करना पड़ेगा अच्छे तरीके से, असाइनमेंट भर भर के मिलेगी, या फिर बहुत सारा चीज़ रियलिटी में तुमको करना पड़ जाएगा। अभी ऑनलाइन है तो चलो सपोर्ट मतलब कर देते हैं, फटाफट काम हो जाता है, मतलब जमा वगैरह सबमिट कर देते हैं तो हो जाता है, लेकिन वहाँ तो ओरिजिनलिटी सच हो जाएगा, तो वहाँ पे एक्स्ट्रा कुछ कोर्स वगैरह करने के लिए बहुत टाइम निकालना पड़ेगा खुद को उस तरीके से। अभी भी घर पे तो फटाफट ये सारी चीज़ों को कम्प्लीट करो, बेटर होगा, तो जल्दी जल्दी कम्प्लीट करने से ही फायदा है, अभी टाइम मिल रहा है, फिर मान लो भूल जाएगा तो फिर टाइम वगैरह मिलेगा कि नहीं, वहाँ जाने से वहाँ बहुत मुश्किल हो जाता है मैनेज करना, टाइम हो जाएगा, ऐसा मुझे फील होता है। ऐसे कंप्लीट तो जावा ए पाइथन कर ही लेंगे, टेंशन नहीं है, ठीक है। तो फिर आज इतना ही रखते हैं ना, टाइम भी हो गया है, शाम का टाइम भी है, बारिश भी पड़ रही है, ठीक है मुस्कुन, शिवा हाँ हाँ ठीक है। आज का असाइनमेंट दे दिया है ना? ना ना आज का असाइनमेंट नहीं दिया, अभी लिस्ट वाला देंगे, आज का देंगे है ना, बाद में अभी देर से ही देंगे, मतलब हम अभी 9 हम असाइनमेंट अभी 9 बना रहे हैं, 9 में हैं, थोड़ा पीछे हैं, प्रॉब्लम है तो पूछो, अभी तो खाली ही हैं थोड़ा सा, मतलब नहीं बनाएंगे फिर डाउट होगा, बस 8 से डाउट था एक और, अभी तो नहीं है। अच्छा, ये कॉम्प्लेक्स वाला तो बता ही दिए ना तुमको? हाँ, आगे बनाते हैं, कुछ डाउट होगा तो पूछेंगे। हाँ, यहीं पे बता देंगे, कोई प्रॉब्लम है नहीं। एक्चुअली हम लोग का मतलब क्या ही बोला है, इसलिए हम फटाफट ये देखो इस वीक को हम वेस्ट नहीं करना चाह रहे हैं, इसलिए क्योंकि अगले वीक को फिर सीए वगैरह होगा, मतलब लास्ट में हम लोग का ये लैब एग्जाम वगैरह, इसलिए कि हम इस वीक को नहीं चाह रहे हैं एक भी दिन वेस्ट करें, सारा दिन हम जबरदस्ती ले रहे हैं अलग अलग समय पे। हाँ, अगले वीक हम खुद लीव देंगे कि तुम लोग भी कवर कर पाओ, उसके बाद फिर तो वर्कआउट का एग्जाम के लिए टेंशन किसी को भी नहीं रहता, ठीक है, लीव करते हैं आज, ठीक है।